पॉलिवुड स्टार सानी देवल की हाल या रिलीस मूवी गदर टू एक ओट जहां सिनेवा घरों में तहलका मचा रही हैं तो वही अक्टर अपनी से पर्सनल लाइफ को लेकर भी खूब चर्चा में आ गए हैं बीते दिने सूपरस्टार सानी देवल ने अपनी हाल या रिलीस मूवी गदर टू की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी दी जहां स्क्रीनिंग के दूसरे दिन उनकी सोतेली बेहने ईशा देवल और अहाना देवल ने भी शिरकत की इस दौरान पहली दफा सनी देवल की काफी कारे करम में उनकी सोतेली बेहनों ने हिस्सा लिया था इस दौरान ईशा और अहाना के बच्चे भी साथ में ही थे जैसे ही ईशा और अहाना गदर टू की स्क्रीनिंग के लिए पहुची खुद सनी पाजी ने अपने बेहनों का वेलकम किया इस वक्त सनी देवल के साथ उनके भाई बॉबी देवल भी थे बॉबी देवल ने भी अपनी सोतेली बेहनों को गले लगाया देवल परिवार के मिलन की एक खूपसूरत तस्वीरे और विडियो सोशल मीडिया पर आग की तरह वाइरल हो गई जिस पर अब उनके पिता धर्मेंदर ने भी रियाक्ट किया है फिल्म स्टार धर्मेंदर सनी देवल के साथ ईशा अहाना और बॉबी के इस विडियो को अपनी इंस्टा स्टोरी पर भी शेयर किया है ये विडियो एक फैन क्लब ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर किया था इस विडियो के बैग्राउंड में भाई बेहनों के रिष्टे को ब्याक करता नूवी वतन के रखवाले का गाना माता भी तू पिता भी तू चल रहा था इस बेहित एमोशनल विडियो को देखो धर्मेंदर भी एमोशनल हो गए आपको याद दिला दे कि सनी देवल बॉबी देवल फिल्म स्टार धर्मेंदर की पहली पत्ती प्रकाश कौर के बच्चे हैं सनी और बॉबी के साथ ही उनकी दो बहने अजेता और विजेता भी है जबकि हेमा माली से लव मैरिश करने के बाद धर्मेंदर के दो और बेटिया ईशा और अहाना होई धर्मेंदर ने अपनी दोनों पत्नियों को मुस्लिम धर्म अपना कर अपनाया था और जिन्दगी भर वो दो घरों में दो पत्नियों के साथ जीये इस वज़ा से धर्मेंदर के दोनों परिवार एक दूसरे से हमेशा ही अलग रहे धर्मेंदर के बच्चों सनी और बॉबी ने कभी उनके दूसरे परिवार में ना तो दखल दिया और ना ही उन्हें अपने परिवार में शामिल किया यही वज़ा है कि बीते दिनों सानी देवल के बेटे करन देवल की शादी में भी हिमामानली की बेटिया ईशा और रहाना नहीं पहुची थी बाद में धरमेंदर ने एक एमोशनल पोस्ट के जरीए अपनी बेटियों और उनके पतियों से माफी मागी थी जिस पर ईशा ने बेहत प्यारा कमेंड कर इस मुद्दे को खतम किया अब सानी देवल ने गदर टू की स्क्रीनिंग पर दोनों सो तेली बेहनों को बुला कर पिता धरमेंदर को खुशी के पल दिये